अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और आप लोग का रमज़ान बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। जी, आज हम बनाने जा रहे हैं चीज़ बॉल्स की रेसिपी, आपके साथ फिर शेयर करते हैं। जी, तो उसमें जो है ये इंग्रेडिएंट तो तकरीबन 1.5 पाव तकरीबन बोनलेस चिकन है। इसको मैंने बिल्कुल चॉप्ड कर लिया है, बिल्कुल फाइनली। गाजर है तकरीबन 5 मेरे पास पीसेस गाजर के थे। 2 बड़ी शिमला मिर्च थी और मैंने आलू को जो है क्या कहते हैं छील के बॉईल कर लिया था। अब इनको बस मैश करना है। जी, तो अब मैं ऑयल डाल रही हूँ पैन में। अंदाजे से आप लोग डाल लीजिए और इसी के साथ इसमें थोड़ा सा मैं तकरीबन 1 क्यूब जो है मैं बटर का डाल दूँगी। जैसे थोड़ा सा ये होता है मैं इसमें डाल दूँगी चिकन। तो मैं अब डाल रही हूँ तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही डाल दूँगी मैं इसमें चिकन। आप चिकन को बॉयल भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे ऐसे ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इसमें आप और जैसे ये थोड़ी सी सॉटे होती है तो कलर थोड़ा चेंज होता है, हम इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। मीनवाइल हमारा चिकन जो है सॉटे हो रहा है, तो इसमें हम आलू में हम डाल देंगे तकरीबन 1 से 1.5 टेबलस्पून सॉल्ट। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं और थोड़ी सी एग्जैक्टली स्वाद अनुसार और थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्चें। कम ही रखिए क्योंकि बच्चे भी खाते हैं तो फिर वो ज़्यादा स्पाइसी खा नहीं सकते। नहीं, काली मिर्च रखते हैं। इसको हम मिक्स करेंगे। जी, अब आप देख सकते हैं कि हमारे चिकन का कलर वाइट हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी गाजर, साथ ही मैं डाल दूँगी शिमला मिर्च। उसके साथ साथ अब मैं इसमें सारे डाल दूँगी इसके इंग्रेडिएंट, जिसमें मैं डालूँगी सोया सॉस, थोड़ा सा सिरका, चिली सॉस, सॉल्ट ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून के करीब, काली मिर्चें भी तकरीबन 1 टेबलस्पून और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा केचप। बस ये समझे रेसिपी बिल्कुल तैयार है। और जैसे थोड़ा सा ये सॉफ्ट होता है, हम इसमें जो है हम इसको आलू में मिक्स कर लेंगे। जी, तो अब हम लोग जो है चीज़ है मेरे पास, मोज़रेला भी है, चेडर भी है, लेकिन मैं सोच रही हूँ कि मैं सिर्फ मोज़रेला डालूँ, तो सिर्फ मैं मोज़रेला को जो है इसके क्यूब्स कट कर लूँगी। और ये मेरी जो है वो चिकन की स्टफिंग बिल्कुल तैयार है। इसको अब मैं आलू में ऐड कर दूँगी। अब मैं इसको इसमें ऐड कर रही हूँ। कोशिश करें कि जितना अगर ज़्यादा ऑयल डल गया हो तो आप इसको छान के ही निकाल लें और इस तरह हम इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम आपको इसका नेक्स्ट स्टेप बताते हैं। अच्छे से इसको मिक्स करना है, मैश करना है। इसको जो है अच्छे से हाथों से इसको मिक्स कर लिया है। अब मेरे पास ये चीज़ कि मैंने इसको क्यूब्स में कट कर लिया है। अब हम इसके बॉल्स बनाते जाएंगे और हम फिर आपको नेक्स्ट स्टेप बताएंगे। तो मैं इस तरीके से स्टफिंग करूँगी आलूओं में। तो आप थोड़ा सा इतना फ्लैट कर लें, चिकन के ये चीज़ क्यूब डालें और इसको जैसे प्याली होती है जैसे बचपन में अगर लोगों ने मिट्टी के बर्तनों से खेला हो, तो इस तरीके से आप इसको बंद कर दें। अगर थोड़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़े तो अच्छे से स्टील करके इसको अच्छे से इसको जो है
स्मूथ करके। देखिए मैंने बाकी इस तरह और बना भी लिए हैं, सोचा आप लोग को एक दफ़ा और दिखा दूँ। तो हम इस तरीके से अंडे में डिप करेंगे। करने के बाद इसमें डाल के इस तरीके से हम तैयार करेंगे। बस अभी जब इसको फ्राई करेंगे तो हम आपको फिर दिखाते हैं। जी तो अब तकरीबन मैंने जो है क्या कहते हैं, ये अच्छे खासे चीज़ बॉल्स बना लिए। थोड़ा सा ये जो है मिक्सचर मेरा रह गया है, इसको तो थोड़े से और इफ्तार के बाद बॉल्स बना लेंगे। और इसको थोड़ा सा जो है हम आलू के पराठों में भी 20 मिनट लगते हैं, इफ्तार में टाइम नहीं है बिल्कुल भी। हम सहरी के लिए जो है ना फिर आपको इस तरह का पराठा बनाएंगे तो उसकी रेसिपी शेयर करेंगे। ठीक है जी, चलो जी। तो अभी हमने इसी ऑयल में जो है रोल और पकौड़े फ्राई किए हैं। इसी तेल में मैं डाल देती हूँ, मीडियम टू हाई फ्लेम है। और इसमें हम डाल देते हैं अपने चीज़ बॉल्स को। तो जैसे ये फ्राई होते हैं आपको दिखाती हूँ मैं। और थोड़े से हमने रोल और समोसे बनाए थे, हम आपको वो भी शेयर कर देते हैं। समोसे नहीं, पकोड़े। पकौड़े जी। तो तकरीबन ये कलर इस तरीके से आ जाए तो आप लोगों ने निकाले हैं। वन साइड इसकी गोल्डन हो गई है। आप इसका जो है थोड़ा सा बाकी बस फ्राई करते हैं और आपको जब हम इसको सर्व करते हैं तो फिर आपको दिखाएंगे हम लोग। मैंने इसमें केचप, मायोनीज़ और कुटी हुई लाल मिर्चें और हल्की सी काली मिर्चें डाली हैं और फिर हम लोग इसके साथ खाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चीज़ बॉल जो है बिल्कुल तैयार है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत सिंपल और आसान सी रेसिपी है। अपनी दुआओं में हमें याद रखिएगा। रमज़ान के बस आखिरी दिन है, प्लीज़ हमें जो है अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। और अल्लाह आप सबको खुश रखें और आप सबके रोज़े कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।